तो आज ना यार जिमी का बर्थडे है और यार जिमी ने ना सुबह से माइकल को एकदम परेशान कर दिया है। यार उसे ना गिफ्ट में एक स्पोर्ट्स कार चाहिए, तो इसलिए माइकल सीधे एक कार के शोरूम में आ जाता है जिमी के लिए एक मस्टैंग खरीदने के लिए, क्योंकि यार जिमी को ना मस्टैंग बहुत ज्यादा पसंद है। और अभी अपने मस्टैंग खरीद तो लिए, लेकिन यार हमें इस कार को सबसे पहले मॉडिफाई करना पड़ेगा इस कार को और ज्यादा अच्छा बनाने के लिए। तो माइकल यार खुद इस कार पे काम करना चालू कर देता है इसे मॉडिफाई करने के लिए। और यार पूरे 10 दिन की मेहनत के बाद माइकल इस कार को फाइनली एकदम अच्छे से मॉडिफाई कर चुका है। और यार ये गाड़ी को देखने से पहले प्लीज यार माइकल के लिए 1 लाइक तो बनता है।